एक गिलास गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक मिलाकर आप गरारे करें। यह आप दिन में 3 से 4 बार कर सकते हैं। इससे गले की सूजन और खराश में आपको बहुत आराम मिलेगा। पांचवा है भाप लेना। गर्म पानी की भाप 5 से 10 मिनट तक आप लीजिए। ऐसा आप दिन में 2 बार कर सकते हैं। यदि खांसी के साथ आपका नाक भी बंद है तो इसमें आपको बहुत विशेष लाभ प्राप्त होगा। छठा उपाय है हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। सातवां है तुलसी और काली मिर्च। तुलसी के 5-7 पत्ते और 2-3 काली मिर्च उबालकर काढ़ा बना लें और आप इसे धीरे धीरे करके पिएं। और एक बात हमेशा याद रखें कि जितनी भी शरीर की समस्याएं हैं वो मन से जुड़ी हुई हैं। इसलिए सभी समस्याओं को साइकोसोमैटिक प्रॉब्लम्स कहा जाता है। शरीर के साथ साथ मन का इलाज होना भी ज़रूरी है। इसके लिए ही हमने आर्ट ऑफ ब्लिस प्रोग्राम बनाया है, जिसे आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इसकी जानकारी आप दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं।